अरे इसकी माँ का, इसकी प्लेट में तो ये ऑक्टोपस वाली चॉकलेट है, तो चलो मैं इसको अपने से बदल लेती हूँ। अरे गौरव चलो हम स्टोन पेपर सीजर खेलते हैं। हुर्रे में तो जीत गई, तो अब मैं इसमें देखती हूँ। अरे मुझे तो ये ऑक्टोपस मिला है, तो चलो पहले मैं इसको सूंघ लेती हूँ। अरे ये तो एकदम ताजा है, तो अब मैं इसको खा लेती हूँ। अरे इसके अंदर तो चॉकलेट भी है, तो अब मैं इसको भी खा लेती हूँ। अरे गौरव अब तुम अपनी डिश को भी खोल कर देखो। ओके चंपा, मैं देखता हूँ, पर उसे देखने से पहले मम्मी पापा से प्यार करने वाले इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करो और कमेंट में बताओ आप कौन सी कंपनी की सिम चला रहे हो। अरे छी, मुझे तो ये असली ऑक्टोपस मिला है, तो अब मुझे इसको ही खाना होगा। उरी मैया, इसका स्वाद तो बहुत बेकार है।